दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हिंद महासागर और प्रशांत महासागर का पानी आपस में मिलता नहीं है? आखिर ऐसा क्यों? दोनों महासागर में पानी ही तो है, फिर भी दोनों एक दूसरे से मिलकर भी मिल क्यों नहीं पाते? ये अब तक तो एक रहस्य बना हुआ था, लेकिन अब वैज्ञानिकों ने इसका जवाब दे दिया है। दरअसल प्रशांत महासागर का पानी ग्लेशियर से पिघलकर बना होता है, जिसकी वजह से वो मीठा होता है और दिखने में हल्के हरे रंग का नजर आता है। वहीं दूसरी ओर हिंद महासागर का पानी खारा समुद्री होता है और उसका रंग गहरा नीला दिखाई पड़ता है। खारा पानी और मीठा पानी दोनों की डेंसिटी बिल्कुल अलग होती है और यही असल कारण है कि ये दोनों महासागर एक जगह आकर मिलते तो हैं, लेकिन इनका पानी एक दूसरे से नहीं मिलता।